अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। उम्मीद है जो दोस्त मेरी आवाज़ सुन रहे हैं आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त जी मैं ग्रैंड सिटी में मौजूद हूँ। खारियाँ और सराय आलमगीर के दरमियान ये नई हाउसिंग स्कीम बनाई जा रही है। बड़ा खूबसूरत व्यू है इधर। अभी कंस्ट्रक्शन का काम जारी है। काफ़ी सारे नए घर बन भी चुके हैं और नए बन भी रहे हैं। आज इसकी कुछ सैर करते हैं और देखते हैं कि कैसा बन रहा है और जो मुकम्मल किया गया, जितना बनाया गया वो कैसा बनाया इन्होंने। ये आप सब देख रहे हैं, नज़र आ रहा होगा। अभी मैं आपको पार्क दिखाता हूँ जो बच्चों के लिए बनाया है इन्होंने। बड़ा खूबसूरत पार्क है, झूले भी हैं, मुख्तलिफ परिंदे और जानवर भी हैं बच्चों के लिए। थोड़ा सा आगे चलते हैं और देखते हैं। ये कुछ लोग काम कर रहे हैं, अपना ग्रास काट रहे हैं, सफाई कर रहे हैं। अभी नीचे चलते हैं और नीचे चल के आपको बाकी पार्क दिखाते हैं। ये बच्चों के लिए बड़ी प्यारी जगह बनाई है बैठने के लिए। इस पे बच्चे बैठ भी सकते हैं, बैठने के लिए भी जगह बनाई गई है। आए आगे चलते हैं। आगे चलते हैं, आपको परिंदे भी दिखाते हैं और शायद कुछ जानवर भी हैं, वो भी दिखाते हैं आपको। ये बड़ा खूबसूरत इन्होंने ये लायन का स्टैचू बनाया हुआ है, उनके दो हैं, बड़े प्यारे लग रहे हैं। आगे चलते हैं। ये बच्चों के लिए झूले भी हैं जी। बच्चे आते हैं, खेलते हैं इधर। ये बड़ी प्यारी मस्जिद भी है, कॉलोनी के लिए मस्जिद बनाई है इन्होंने। बड़ी खूबसूरत मस्जिद है ये, देख रहे हैं आप। कितना प्यारा कलमा शरीफ लिखा है इसके ऊपर। आए आगे चलते हैं। कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये परिंदे, ये डक्स कितनी प्यारी लग रही हैं।